इस स्कूल को और हम बेहतर बनाने के लिए लगातार प्रयासरत हैं। इसी के अंतर्गत हमने पिछले साल एक अस्थायी टेंट लगाया जो थोड़ा ख़राब हो चुका है। अब इसको और मॉडिफाई करने के लिए हमारे कुछ सहयोगी इस स्कूल को और भी ज़्यादा अच्छे कुछ बनाना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि आप भी इनकी मदद करें। ये जो स्कूल बनफुल स्कूल है, इसको मैंने अपने हाथों से बनाया है और मैं चाहता हूँ कि इसे और भी बेहतर तरीके से बनाया जाए ताकि भविष्य में बच्चों को और भी अच्छी तरह शिक्षा प्रदान की जाए।